Hello friends, welcome back to our channel. Today we will learn about one of the most important hand tools, neon tester के बारे में। तो what is a neon tester? देखो, एक neon tester एक सिंपल टूल है जिससे हम लोग कोई भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में लाइव वोल्टेज को डिटेक्ट करते हैं। मतलब कौन सा लाइव वायर है और कौन सा न्यूट्रल वायर है ये पहचानने में हम लोग को हेल्प करता है नियॉन टेस्टर। ओके, गॉट इट। अब आते हैं इसका कंस्ट्रक्शन पर। तो देखो, कॉमनली एक नियॉन टेस्टर 5 चीजों से बनता है। पहला है टेस्टिंग टिप, नियॉन लैम्प, रजिस्टर, ट्रांसपेरेंट इंसुलेटेड हैंडल और मेटल कॉन्टैक्ट। अब देख लेते हैं ये सब मिल के काम कैसे करते हैं। तो देखो, जब भी हम लोग एक नियॉन टेस्टर की मेटल टिप को लाइव वायर के साथ टच करते हैं और दूसरी तरफ जो मेटल बैक है उसमें हम लोग उंगली टच करते हैं, इससे एक स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट रजिस्टर के अंदर से नियॉन लैम्प पे आता है और नियॉन लैम्प ग्लो करने लगता है। तो इससे हम लोग को पता चल जाता है कि वो लाइव वायर है। अगर नियॉन लैम्प ग्लो ना करे तो ये इंडिकेट करता है कि वो लाइव वायर नहीं है, दूसरा कोई वायर है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। एंड एट द एंड, थैंक यू फॉर वॉचिंग।